हेलो गाइस, मैं VXO प्रो गेमिंग बोल रहा हूँ और आप देख रहे हैं मेरे चैनल VXO प्रो गेमिंग। तो गाइस, मैं आज एक बार कल आप लोग सब्सक्राइब कर दिया तो कल भी 11 बजे तक अरे उसको रेट का नहीं पड़ा है, उसने बोला ऐसा कोई रेट का नहीं है, मुझको नहीं चल रहा गाइस। मेरे को बुलाना पड़ा। हम आज खेले ग्लोबल प्लेयर बाबा के साथ। हनीफ भाई है अपने साथ, अमित भाई लेजेंडरी इंसान है हमारे साथ, और सबसे लोग अच्छी भाई आएंगे इस गेम के अंदर। आज तो देखिए गेम के अंदर बुया बुया होता है, वीडियो को ऐड कर दिया अगर आपको प्लेयर में R98 के मिला गाइस। यार क्या क्या करना है।